So adjustment of or treatment of reserve. That reserves can be your general reserve. You will be distributing it if it is appearing in the balance sheet. If workmen compensation reserve is there. And unutilized होगा अगर claim है तो claim के against पहले adjust करेंगे जितना बच जाएगा वो divide करेंगे. Similarly IFR जितना investment की fluctuation के against adjust हो गया है और जो बच गया है that only we will be dividing among all partners, including my retiring partner. In which ratio? In old. So this entry you have to keep in your mind. Let's see, we have 20th illustration related to it, and if reserves are to be treated like this way, and if the P&L account balance is appearing, ठीक है, that is surplus. Means अगर liability side पे appear कर रहा है, तो आपने उसे debit करके खत्म करना है to all partners capital account. Same क्या करते थे भाई admission में भी वहाँ पे incoming partner को share नहीं दिया करते थे, we were distributing it among the old partners in their old ratio. But hereby the retiring partner will definitely take away his share whenever he gets a retirement. He shows his interest in the distribution of reserves and surpluses. So this is a surplus. In case it is a loss, then it will be appearing on the asset side. Then all partners, like goodwill to write off करते हैं वैसे करना. All partners capital account debited to profit and loss account. So this thing you have to keep in your mind. Similarly, advertisement suspense is appearing. Most of the time it was appearing in your balance sheet on your asset side. So you are supposed to write it off. So uski bhi entry kya hogi? All partners capital account debited to advertisement suspense. If the capitals are fixed, you will be passing the entry with the help of current accounts. Let's see 20th illustration relating to it. Very easy. So thereby distribution of reserve is there. We have three partners. This is example number 20th. Y is to Z. Ratio is 3:2:1. Who is taking retirement? Z is taking retirement. Z ki retirement pe general reserve 90,000 tha. So I am going to distribute it. Entry kya banegi? General reserve account debited to X capital, to Y's capital, to Z's capital. In which ratio? 3:6 means 45, 2:6, 30, and next 1:6 is 50. So we have divided. Narration check kariye. Being general reserve transfer to the capital account on Z's retirement in their old ratio. Similarly, we have P&L debit balance means loss hai. Loss hai to partners debit honge. X debit, Y debit to P&L account. I'm just writing it off. 15,000. 15,000 into 3:6, 7,500. 5,000 and 2,500. Being loss distributed among all the partners at the time of Z's retirement. Yes, EPF. Ye admission ke time pe bhi discuss kiya hai. EPF is meant for employees, not meant for partners. So EPF is always being created after doing the deduction from the salaries to be paid to the employees. So EPF kabhi bhi partners mein divide nahi hota. Niche likha hua hai. EPF का अगर कोई नेचर आपसे पूछे तो इट इज आउटसाइड लायबिलिटी एंड इज नॉट एन एक्युमुलेटेड प्रॉफिट सो इट इज नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड. सिमिलरली वी हैव इन द क्वेश्चन वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व और कहता है इसकी अब हमें जरूरत नहीं है तो सेम एंट्री कर देना. वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व अकाउंट डेबिटेड टू एक्स कैपिटल टू वाई कैपिटल टू जेड कैपिटल. सो दिस इज द वे हाउ द डिस्ट्रीब्यूशन इज टू बी डन. यस 22 में वर्कमैन कंपनसेशन के बहुत सारे केसेस हैं और वो क्वेश्चन आया हुआ है बोर्ड में. लेट्स डिस्कस दैट. I'm at 22nd illustration. We have three different cases of workmen compensation, two workmen compensation reserve and one is about IFR. That is what we call investment fluctuation reserve. Let's see. Give the journal entry to distribute the workmen compensation reserve, that is 70,000. At the time of retirement of Neeti, we have three partners. We have three partners and their names are Ravina, Neeti and Rajat. So these are my three partners. कुछ नहीं कहा बच्चों पार्टनर्स के शेयर के बारे में तो रूल फंडामेंटल्स वाले लगने हैं. मींस दे आर इक्वल पार्टनर्स राइट. 70,000 का वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व है और इसके अगेंस्ट 25,000 का क्लेम है. 70,000 में से 25,000 क्लेम में ट्रांसफर करेंगे और बाकी रह जाएगा 45,000 विच वी विल बी डिवाइडिंग अमंग देम इक्वली.
because their profit sharing ratio is not given. And how the entry is to be passed, let's see. WCR is of 70,000. Two. क्या लिखा करते हैं टू प्रोविजन फॉर क्लेम या ओनली क्लेम अगेंस्ट वर्कमैन कंपनसेशन अगेंस्ट वर्कमैन कंपनसेशन डब्ल्यूसी मींस वर्कमैन कंपनसेशन एंड रेस्ट ऑफ द अमाउंट हाउ मच वी आर एडजस्टिंग 25,000 इट इज गिवन इन द इक्वेशन सो व्हाटएवर एवर इज लेफ्ट आफ्टर एडजस्टिंग द क्लेम अगेंस्ट इट दैट इज टू बी डिवाइडेड अमंग द ऑल पार्टनर्स इन देयर ओल्ड रेशियो As he is silent about the profit sharing ratio, it means that they are equal partners. This I assume, and we have to. वहाँ पे sharing ढूँढने मत बैठना. Fundamentals वाला rule लगना है. In the absence of deed, the partners are supposed to share equally. To Ravina's capital, to Neeti's capital, to Rajat's capital. Done. So 45,000 students bacha. जब मैंने 70,000 में से 25,000 माइनस किया, so I got 45,000 to be divided equally 15,000 each. चेक करो बुक में उसने भी यही एंट्री पास करी होगी. And read the narration from your book. Liability for workmen compensation claim created and surplus workmen compensation reserve transferred to the partners' capital in their old ratio. So similarly we did it. B part देखिए students. This time I have workmen compensation reserve 60,000. Retirement हुई है सज्जन की. इसके अगेंस्ट कोई भी क्लेम नहीं है. हमारे तीन पार्टनर्स हैं रजत सज्जन एंड कविता. So whole of the amount we will be dividing because इसके अगेंस्ट कोई भी क्लेम नहीं है. अगेन तीनों पार्टनर्स की प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो नहीं दे रखी. I will assume they are equal partner. So I am going to distribute it to Rajat's capital, to Sajjan's capital. To Kavita's capital. Done? So 20,000 each we are going to divide because their profit sharing ratio is not given in the equation, right? So this thing you have to keep in your mind. Whenever the sharing is not given, we always assume they are equal partners. Now come to the third part. Thereby he is giving me IFR 4,000. You know, IFR is always to be used against the decrease in the value of investment. So I have investment in my books of accounts 20,000 और अभी इसकी market value 19,000 है. There is a loss of rupees 1,000. That 1,000 loss I will be covering from IFR. तब मेरी entry क्या होगी? IFR account debited to investment. So 1,000 का downfall हुआ हमारी investment में. वो हमने इसके against adjust किया. मेरे पास IFR ज्यादा है. बाकी मैं पार्टनर्स में डिवाइड कर दूंगी टू एक्स कैपिटल टू वाई कैपिटल टू जेड कैपिटल. अगेन रेशियो इज नॉट गिवन. वी विल बी डिवाइडिंग इक्वली. 3,000 को जब इक्वली डिवाइड किया 1,000 लिख दोगे. टू एक्स कैपिटल टू वाई कैपिटल टू जेड कैपिटल 1,000 ईच. सो दिस वाज द वे. यस स्टूडेंट्स, उसके बाद हमारे सिलेबस में है हाउ डू वी कैलकुलेट द अमाउंट टू बी पेड टू द रिटायरिंग पार्टनर. सो फॉर दैट पर्पस वी ऑलवेज प्रिपेयर हिज लेजर अकाउंट. हम उसका कैपिटल अकाउंट बनाया करते हैं. ठीक है, सेम ऑन द सेम पैटर्न वी वर डूइंग इन आर एडमिशन. एडमिशन में भी सारे पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट बनाते थे इंक्लूडिंग माय इनकमिंग पार्टनर. हियर आल्सो वी विल बी प्रिपेयरिंग द कैपिटल अकाउंट्स ऑफ ऑल द पार्टनर्स इंक्लूडिंग माय आउटगोइंग पार्टनर. सो आउटगोइंग का जो भी बैलेंसिंग फिगर आएगी यू विल नॉट बी कॉलिंग इट टू बैलेंस कैरी डाउन. यू विल बी राइटिंग लाइक इफ बी इज रिटायरिंग यू विल बी कॉलिंग इट बी इज लोन अकाउंट. Sometimes he says कि मैंने कुछ अमाउंट पे कर दी है. जो अमाउंट आपने पे कर दी है वो आप टू बैंक या टू कैश में ट्रांसफर कर दोगे और बाकी पैसा उसके लोन अकाउंट में ट्रांसफर कर दोगे. सो अमाउंट ड्यू टू रिटायरिंग पार्टनर हम एंट्री क्या क्या करते हैं, लेट्स सी. अमाउंट ड्यू टू रिटायरिंग पार्टनर इसका लोन अकाउंट भी है दैट वी विल पिक एट द टाइम ऑफ आवर रिवीजन. ठीक है, तो हम लोग सिर्फ यहाँ पे अमाउंट ड्यू तक कैलकुलेट करना सीखेंगे इस चैप्टर में से और फिर वी विल स्टार्ट द डेथ ऑफ अ पार्टनर. सो हाउ द अमाउंट इज टू बी ट्रांसफर्ड. फॉर एग्जांपल बी इज रिटायरिंग, माय एंट्री विल बी बीज कैपिटल अकाउंट डेबिटेड टू बीज लोन अकाउंट. इफ यू पे समथिंग, ठीक है, अगर आप पे कर देते हैं कैश में पे किया है तो कैश लिख देना, चेक दिया है तो चेक लिख देना, बैंक ड्राफ्ट दिया है तो भी चेक की ही एंट्री आएगी. अगर आपने बीपी एक्सेप्ट किया है और लेटर डेट पे आप उसे प्रॉमिस करते हैं पेमेंट करने का तो टू बीपी लिख दे. ठीक है, एज इट
how he will be asking me in the question to do the same pattern I will be following to pass the journal entry. So he just told us in the next topic how the amount is to be paid to the retiring partner. Sometimes we make the payment to him in lump sum and sometimes we make the payment in installments. When we make the payment in installments, for that purpose, sometimes he asks from us to prepare the loan account, retiring partner's loan account. So, देखते हैं questions को कैसे elaborate किया है इसने. We have 24th session. Board का question है, आया भी हुआ है. चलो 24th ही करते हैं. 24th session. Let's see. This is 24th illustration. We have M is to N is to G. 5 is to 3 is to 2. जैसे ही मैं बैलेंस शीट पढ़ती हूँ ना, सबसे पहले मेरी नजर जाती है कहीं गुडविल तो नहीं है एसेट साइड पे, कहीं कोई रिजर्व तो नहीं है लाइबिलिटी साइड पे, क्योंकि दोनों चीजें आपको डिवाइड करनी होती है. ठीक है, एकदम से मेरी निगाह चले गई कि N और G की नई रेशियो होगी 2:3. इट मींस कि M इज रिटायरिंग. जैसे क्वेश्चन में मेरे पास न्यू और ओल्ड रेशियो होती है, इट इज माय ड्यूटी टू कैलकुलेट द गेनिंग रेशियो. व्हाई? बिकॉज ही इज गिविंग मी द गुडविल एंड द क्वेश्चन. सो गुडविल की जो एडजस्टमेंट है वो गेनिंग रेशियो में होती है. आई एम गोइंग टू कैलकुलेट N's गेन, आई एम गोइंग टू कैलकुलेट G's गेन. जैसे एडमिशन के क्वेश्चन में सबसे पहला स्टेप होता था सेक्रीफाइसिंग रेशियो निकालना. Similarly, in retirement and death, every time we stress to calculate our gaining ratio. So here I do calculate that. N's gain. New minus old. New is 2/5. Old is 3/10. 10 LCM. 4 minus 3. That is 1/10. What about G's gain? New. 3/5. मैंने ठीक किया ना? Yes. Minus 2/10. 10 LCM, 6 minus 2, that is 4/10. So the ratio is 1:4. Okay, let us check. हमारा gaining ratio ठीक आई है? Yes, बिल्कुल ठीक है. उसने भी working notes में निकाली है 1:4. Just keep this thing in your mind. आपसे पूछा क्या students pass the necessary journal entries for the above transactions in the books of firm or MC retirement. Let's start with the entry. सबसे पहली entry मैं balance sheet के item को divide करने की करती हूँ. So as general reserve is appearing in equation that I am going to write off. उसने नहीं बोलना कि जनरल रिजर्व की एंट्री करो, आपको याद रखना है. ठीक है, सो जनरल रिजर्व इज अपीयरिंग इन द क्वेश्चन 30,000 व्हिच आई एम डिवाइडिंग अमंग ऑल द पार्टनर्स इन देयर ओल्ड रेशियो. सो माय फर्स्ट एंट्री इज जनरल रिजर्व अकाउंट डेबिटेड टू एम्स कैपिटल टू एम्स कैपिटल टू जीस कैपिटल. सो स्टूडेंट्स इट इज 30,000. 30,000 का 5/10 means half, 3/10 means 9, 2/10 means 6. तो पहली एंट्री डन. क्या एसेट साइड पे गुडविल अपेयर कर रही है? नहीं. पी एंड एल का बैलेंस अपेयर कर रहा है, उसकी एंट्री भी आपने खुद करनी है. इट मींस कि दैट इज अ लॉस. सो व्हेनेवर लॉस इज देयर पार्टनर्स आर गोइंग टू बी डेबिटेड एंड द लॉस इज टू बी क्रेडिटेड. सेकंड एंट्री भी खुद ब खुद करेंगे. दैट इज एम्स कैपिटल डेबिटेड, एन्स कैपिटल डेबिटेड, जीस कैपिटल डेबिटेड टू पी एंड एल अकाउंट. Among all the partners in their old ratio. See the bottom of the board. So P&L was appearing 25,000. 25,000 का 5/10 half हो गया. 3/10 7,500. 2/10 5,000. So this is the way how we divided this P&L means loss appearing on the asset side among my all partners in their old profit sharing ratio. Now I will start reading the things which he is giving me. फर्स्ट पॉइंट को पढ़ेंगे. ये याद रखिएगा 1:4 है गेनिंग रेशियो और मेरे को गुडविल की डिस्ट्रीब्यूशन और एडजस्टमेंट के लिए ही चाहिए होगी. पहला पॉइंट पढ़िए स्टूडेंट्स आप. डेटर्स 2000 के थे. डेटर्स ऑफ रुपीज 2000 विच आर टू बी रिटर्न ऑफ एज बैड. आपको सिखाया होगा इफ द प्रोविजन इज ऑलरेडी अपेयरिंग इन द क्वेश्चन इन ऑर्डर टू राइट ऑफ द बैड डेट्स यू हैव टू यूटिलाइज योर प्रोविजन. तो पहले एंट्री हम बैड डेट्स की करेंगे. ये कल भी सिखाया था आपको. बैड डेट्स अकाउंट डेबिटेड टू डेटर्स, राइट? ही सेज 2000. सो मेरे पास प्रोविजन ज्यादा है भाई, 5000 प्रोविजन है
appearing in the balance sheet. So that provision I am going to utilize, and my bad debts are very less in comparison to the provision. So main agree NP kya karungi, provision for bad debt account mein bache two bad debt 2000. अभी भी आपका provision 5 में से 2000 use किया, 3000 अभी भी आपके पास है. He says provision of 5% for bad debts are is to be maintained. जरा देखना, हमारे जो debtors हैं वो 45,000 के हैं. मैंने पहले bad debt minus किए 2000, value बची 43,000. इसका 5% बोला ना उसने मेरे को create करने को, तो इसका 5% create करिए. 0, 15, 20 और 21. 2150 कहता मेरे को नया प्रोविजन की जरूरत है. ऑलरेडी आपके पास 3000 का प्रोविजन चल रहा है स्टूडेंट्स, तो आपको नहीं लगता वी नीड लेस एंड वी हैव एक्सेस? खत्म ही कर दी. वी नीड नाउ टू मेंटेन 2150. आई जस्ट कंपेयर्ड दिस अमाउंट विद माय रिमेनिंग बैलेंस ऑफ प्रोविजन, क्योंकि 5000 में से अगर मैंने 2000 यूज कर लिया, स्टिल 3000 इज विद मी. सो 850 डिफरेंस. 3000 बुक में नहीं बताई उसने कैलकुलेशन. 3000 minus 2150, 850 is in excess. Means मैंने provision खत्म करना है. When we have to write up the provision, चाहो तो यहीं पे entry कर लो. Provision account debited to revaluation करना है. ठीक है? That will be with what 850. उसने बोला working note 1 में मैंने बताया, so you can see the working note. Done. Provision for bad, that is to be written off. हमें नहीं चाहिए. The excess provision is to be written back. That is 850. So what you see, 2000 यहाँ पे debit हुआ, 850 यहाँ पे debit हुआ, total 2850 debit हो गया. 5000 में से 2850 अगर minus करो, बाकी balance आपका 2150 ही चाहिए. और यही उसने हमें stress दिया है, we need it, हमें इतने की जरूरत है. ठीक है, मान लो यहाँ पे आपका 3000 बचा और यहाँ पे आता calculate करके 3500, तो 500 आपका शॉर्टेज में था, तो आपको 5000 क्रिएट करना था, तब रिवर्स एंट्री आनी थी, रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिटेड टू प्रोविजन विद 500. ठीक है, यहां पे इन एक्सेस था तो मैंने उसे खत्म कर दिया. आगे चलते हैं, पेटेंट्स विल बी कंप्लीटली रिटन ऑफ कर दो, फिर रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिटेड टू पेटेंट्स कर दो. अब रिवैल्यूएशन की सारी ट्रांजैक्शंस होंगी, देख लेते हैं रिवैल्यूएशन में और तो नहीं कुछ आना. टू पेटेंट्स मींस पेटेंट्स आर टू बी कंसीडर्ड नाउ जीरो, वैल्यूलेस. पेटेंट्स कितने के हैं? 30,000 के. अब सारे राइट ऑफ कर देने हैं, हो सकता है उनकी एक्सपायरी डेट हो गई हो. एंड स्टॉक मशीनरी एंड बिल्डिंग इज टू बी डेप्रिसिएटेड. इकट्ठी एंट्री करेंगे भाई, स्टॉक के ऊपर डेप्रिसिएशन लगाना है, मशीनरी पे लगाना है टू मशीनरी, और बिल्डिंग पे भी लगाना है टू बिल्डिंग. तीनों आइटम्स के ऊपर ही सेज कि आपको डेप्रिसिएशन लगाना है, एंड द परसेंटेज ऑफ द डेप्रिसिएशन इज ऑल्सो सेम. That is 5%. So let's calculate. Stock 50,000 ka 5%, 2500. Machinery 7500, 1,50,000 ka 5%. And building 5%, 5,000, 1,00,000. Dekho, tino entries ikatthi kari hai. Yes. So it comes to me 25,000, 75, 10,000, 15,000, 45,000. Charo ka total kar diya, pages per 30,000 aur baksa ka total 15,000 aa raha hai. So I will be transferring 45,000 to my revaluation account. So all the, these four assets have been reduced. एक unrecorded creditor था 10,000 का, वो हमने पहले business में नहीं record किया, अब कर दो. मतलब पहले creditors zero थे, अब वो बढ़ गए. Liability का बढ़ना means उसे credit करो entry में. Entry क्या बनेगी? Revaluation account debited to creditors 10,000. Done. So creditors, revaluation account debited to creditors 10,000. Come to next. Yes, अब हमारी goodwill की treatment रह गई भाई. ये जो goodwill दे रखी है, this is firm's goodwill. मैंने किसका share निकालना है? M का. M का share कितना बनेगा? 3 lakh का 5/10 means 1.5 lakh. इसे मत multiply करने बैठ जाना gaining ratio से. This is firm's share. Sometimes he will give the M's share. फिर उसे डिवाइड नहीं करना, वो ऑलरेडी उसने डिवाइड करके दिया है. सो 3 lakh का आपने M's share of goodwill, I am calculating. M's share of goodwill. How to calculate it? 3 lakh का 5/10. That comes to me 1,50,000. You know हमने gaining ratio निकाली हुई है 1:4.
डेढ़ लाख का 1/5, 30,000 एंड 1,20,000 एंट्री क्या बनेगी? N's capital debited, G's capital debited means gaining partners are to be debited to my retiring partner, that is M. So, N is going to compensate 1/5 of 1,50,000, 30,000. And G is to compensate 4/5 of 1,50,000, that comes to me 1,20,000. So, like that way, we will be dividing. ठीक है? Similarly, you will be preparing, आपको सिखाया हुआ है कि आपने revaluation account बनाने है भाई. Reflection है ना यहाँ. रीवैल्यूएशन अकाउंट यू विल प्रिपेयर, यू विल कैलकुलेट प्रॉफिट और लॉस. ठीक है, तो देख लेते हैं बुक में से प्रॉफिट आ रहा है कि लॉस आ रहा है. रीवैल्यूएशन अकाउंट का लॉस आ रहा है भाई, ही प्रिपेयर्ड फॉर यू इन द रफ वर्क और इन द वर्किंग नोट्स. रीवैल्यूएशन अकाउंट तो लॉस है, जब लॉस है तो एंट्री क्या बनेगी? एम्स कैपिटल डेबिटेड, एन्स कैपिटल डेबिटेड, जीस कैपिटल डेबिटेड टू रीवैल्यूएशन अकाउंट. डन. उसके बाद एक एंट्री आपने खुद ब खुद याद रखनी है, एंड फॉर दैट पर्पस आई एम गोइंग टू प्रिपेयर एम्स कैपिटल अकाउंट, बिकॉज वी आर गोइंग टू कैलकुलेट व्हाट इज द अमाउंट ड्यू टू एम. एम को कितना पैसा देना है हम लोगों को, सिर्फ एम का कैपिटल अकाउंट मैं बना रही हूँ. लेट्स सी, एम्स कैपिटल अकाउंट आई एम प्रिपेयरिंग इन ऑर्डर टू पास वन एंट्री, वन मोर एंट्री. वर्किंग नोट्स में ही जाएगा. इट इज ऑलवेज बींग स्टार्टेड बाय राइटिंग द ओपनिंग बैलेंस. So opening balance of M's capital is 1,50,000. By balance जैसे capital accounts बनाया करते थे वहां पे combine बनाते थे, यहाँ पे हम एक ही बना रहे हैं क्योंकि बाकियों ने तो decide किया है to run the business. पहली एंट्री में कुछ नहीं है, दूसरी में कुछ नहीं है. Yes, general reserve की एक एंट्री अगर आपको याद हो तो by general reserve 15,000, एक P&L को divide करने की एंट्री अगर आपको याद हो तो 12,500, एक goodwill की एंट्री अगर आपको याद हो by N's capital, by G's capital. So N is going to give 30,000 and he is giving 1,20,000. फिर एक revaluation का loss आया था students. Revaluation का loss. देखो ये account. Two revaluation. That I am copying from your book. 27,075. So इस side का total 150, 120, 270. This is 3 lakh. 3,15,000. क्योंकि पेमेंट के बारे में इसने कुछ कुछ नहीं बोला, इसलिए कि द होल अमाउंट आई विल बी ट्रांसफरिंग टू द लोन अकाउंट व्हिच आई विल बी कॉलिंग एम्स कैपिटल अकाउंट डेबिटेड टू एम्स लोन अकाउंट एंड दैट अमाउंट कम्स टू मी 2,75,425. दिस आई वांटेड टू टेल यू. जैसे रीवैल्यूएशन अकाउंट आपको खुद ब खुद बैलेंस करना है, सिमिलरली रिटायरमेंट पे अपने रिटायरिंग पार्टनर का कैपिटल अकाउंट खुद बैलेंस करके एक एंट्री लिख के आनी है कि कितनी अमाउंट उसे ड्यू है. सो दिस इज द वे. Yes, अब मेरे को इंस्टॉलमेंट्स में आपको दिखाना है. 26th illustration में यहाँ पे कुछ भी पेमेंट नहीं करी, द होल अमाउंट वी आर ट्रांसफरिंग टू द लोन अकाउंट. समटाइम्स ही सेज कि इस लोन को चार इंस्टॉलमेंट में पे करो. समटाइम्स ही विल से दैट द इंस्टॉलमेंट्स आर गोइंग टू बी ईयरली. समटाइम्स ही विल से द इंस्टॉलमेंट्स आर टू बी पेड क्वार्टरली. समटाइम्स ही मे से द इंस्टॉलमेंट्स आर टू बी पेड हाफ ईयरली. अगर हाफ ईयरली है तो साल में दो इंस्टॉलमेंट पे होनी है, अगर क्वार्टरली है तो साल में चार इंस्टॉलमेंट्स पे होनी है. Sometimes he may give rate of interest on that particular loan. ठीक है, तो उस particular loan के ऊपर कितना rate of interest है, हम interest calculate करेंगे, principal amount उसमें add करेंगे and installments frame करेंगे. देखते हैं इसने कैसे questions frame करेंगे. So I have 26th illustration related to the payment to be made in installments. 26th पढ़िए, read 26th illustration everyone. यहां तक if you have any doubt, any query you may ask. Amount due to the retiring partner is to be paid in installments. अभी तक हमने किया है is to be paid in lump sum. ठीक है, पहले amount calculate कर लो और सारे का सारा पैसा हम lump sum में क्या कर रहे हैं, pay कर रहे हैं. Let's see. X, Y, and Z. This is 26th illustration. X is to Y is to Z, 3:2:1. Y retired from the firm. जैसे ही Y की रिटायरमेंट हुई, कहता है कैपिटल में सारी एडजस्टमेंट करने के बाद इसका क्रेडिट बैलेंस बच रहा था, मींस वी वर लायबल टू पे टू Z 1 लाख.
और हमने ये बोला जेड को कि तेरा ये चार इंस्टॉलमेंट्स में हम पे करेंगे, जब चार इंस्टॉलमेंट्स में पे करेंगे तो आई विल डिवाइड दिस 1 लाख विद 4, राइट, सो दैट इज 25,000 ईच एंड ही सेज एनुअल, मतलब चार सालों में हमारी ये इंस्टॉलमेंट्स पे होंगी अलोंग विद इंटरेस्ट. यस, दिस आई वांटेड टू टेल यू, पहले साल आपका 1 लाख की 1 लाख अमाउंट है, दूसरे साल आप इसमें से 25 पे कर दोगे तो आउटस्टैंडिंग बैलेंस 75 रह जाएगा, तीसरे साल आप इसमें से 25 और पे कर दोगे, अगर साल के एंड में पे कर रहे हो ना तो आपका बैलेंस 50,000 रह जाएगा, चौथे साल आपने इसमें से और 25 पे कर दिया तो आपका बैलेंस बिगिनिंग में 25,000, इट मीन्स कि दिस इज आउटस्टैंडिंग अमाउंट. सो पहले साल आई जस्ट वॉन्टेड टू टेल यू बिकॉज फ्रॉम दिस 1 लाख यू आर पेइंग द फर्स्ट इंस्टॉलमेंट एट द एंड ऑफ द ईयर एंड व्हेन ही इज गेटिंग द रिटायरमेंट On 1st April, 17 is the date of retirement. It means कि पहली installment students pay होगी 31 मार्च 18 को. ये सारे का सारा पैसा firm ने use किया और ये पहले beginning में है उसका पैसा because he gets the retirement on 1st April 17, 18 के beginning में है. You are understanding it, I think. तो beginning में उसका कितना था? 1 lakh. पेमेंट होनी है साल के एंड में, तो जब मैं इंटरेस्ट की बात करूंगी तो पहले साल का इंटरेस्ट 1 लाख पे ही लगेगा एंड दैट इज फॉर 10%, 1000 इंटरेस्ट हो गया. अगर 1000 इंटरेस्ट है, 10,000 इंटरेस्ट हुआ है ना, 10% मींस 10,000 इंटरेस्ट हुआ, 25,000 उसकी प्रिंसिपल अमाउंट है, इट मींस कि पहली इंस्टॉलमेंट कितने की बनी? 35. अब सेकेंड पेमेंट आपकी होनी है 31 मार्च 2019 को, बिगिनिंग में बैलेंस आपका 75,000 है, इसमें से 25,000 की पेमेंट होनी है लेकिन साल के एंड में, इट मींस कि इंटरेस्ट इस पे लगेगा और सेकेंड ईयर में 75,000 का 10% 7500 में 25,000 प्रिंसिपल अमाउंट ऐड करेंगे तो पेमेंट होगी 32,500 की. दिस इज इंटरेस्ट, दिस इज प्रिंसिपल अमाउंट. आपको थोड़ा बहुत याद होगा जब हम छोटी क्लासेस में प्रिंसिपल कंपाउंड इंटरेस्ट की बात किया करते थे, ठीक है, तो यहाँ पे प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट दोनों को ऐड करते हैं तो इंस्टॉलमेंट की अमाउंट बनती है. तो पहले साल का इंटरेस्ट 10,000 है पूरे आउटस्टैंडिंग बैलेंस पे लगा, दूसरे साल का इंटरेस्ट 75,000 पे लगा, तीसरे साल का इंटरेस्ट इस पे लगेगा एंड द इंटरेस्ट विल कम टू अस 5,000 में थर्ड ईयर की इंस्टॉलमेंट पे करो तो इंस्टॉलमेंट की अमाउंट बनेगी 25 + 5 = 30,000. अगली बार इंटरेस्ट इस पे लगेगा तो इंटरेस्ट विल डिटीरियर, इंटरेस्ट इज डिक्रीजिंग ईयर बाय ईयर बिकॉज यू आर मेकिंग द पेमेंट ऑफ इंस्टॉलमेंट, your outstanding loan account is decreasing. यहाँ पे 2500 बना, 2500 में फिर से 25,000 ऐड किया तो आपकी लास्ट इंस्टॉलमेंट 27,500 की होगी, उसके बाद कुछ भी नहीं बचा क्योंकि इस साल आपने 25 का 25 पे कर दिया. Now the question arises how the loan account is to be prepared. For that purpose, आपको पहले इंटरेस्ट को ड्यू करना है. जब आप इंटरेस्ट को ड्यू करोगे जरा एंट्री देखना, इंटरेस्ट ऑन पार्टनर्स लोन, पार्टनर का लोन हुआ, रिटायरिंग पार्टनर्स लोन लिख लो, इंटरेस्ट ऑन रिटायरिंग पार्टनर्स लोन अकाउंट डेबिटेड, मैंने पहले इसे डेबिट किया टू लोन अकाउंट, टू रिटायरिंग पार्टनर्स लोन अकाउंट. जैसे पहले केस में 10,000 से एंट्री आई पार्टनर्स लोन अकाउंट, इंटरेस्ट अकाउंट डेबिटेड टू लोन अकाउंट सिंपल लिख लो, दिस इज वॉट 10,000. अब आपने इंस्टॉलमेंट की पेमेंट करनी है, पहली इंस्टॉलमेंट की पेमेंट करनी है, अब एंट्री आएगी रिटायरिंग पार्टनर्स लोन अकाउंट डेबिटेड टू बैंक. हम ये मान के चलते हैं हम चेक के थ्रू पेमेंट करेंगे और पहली इंस्टॉलमेंट कितने की बनी आपकी? 25 + 10 = 35 की. रिटायरिंग पार्टनर्स लोन अकाउंट डेबिटेड टू बैंक, चेक करो लोन अकाउंट बनाया उसने 4 सालों का और पहले साल यही एंट्री करी, 35,000 से उसने लोन की क्या करी है? पेमेंट करी है, ठीक है. नाउ दिस होल सीन आई विल बी शोइंग यू विद द हेल्प ऑफ हिज लोन अकाउंट एंड हु इज रिटायरिंग. जेड इज रिटायरिंग सो हिज लोन आई विल बी कॉलिंग जेड लोन अकाउंट. और उसने खुद कह दिया था सारी कैलकुलेशन मैं कर चुका हूँ और उसकी एडजस्टेड कैपिटल कितनी आ रही है? 1 लाख. तो जब आपने कैपिटल अकाउंट बनाया होगा वहां पे आपने एंट्री करी होगी जेड कैपिटल अकाउंट डेबिटेड टू जेड लोन अकाउंट. तो जेड्स के लोन में हम लोग क्या लिखेंगे? बाय जेड्स कैपिटल, ठीक है. उस एंट्री की पोस्टिंग करनी है मैंने लोन अकाउंट. मेरे माइंड में है पहली इंस्टॉलमेंट 35,000 की है, दूसरी इंस्टॉलमेंट 27,500 की है,
27,500 ही है ना, नहीं 32,500, तीसरी इंस्टॉलमेंट 30,000 एंड द लास्ट इंस्टॉलमेंट है 27,500। बिकॉज इंटरेस्ट इज इन माई माइंड, पहले साल का इंटरेस्ट कितना है 10,000, दूसरे का 7,500, तीसरे का 5,000 और चौथे का 2,500। डन, दिस इज जेड्स लोन अकाउंट वी आर प्रिपेयरिंग। टाइम हो भी जाएगा इसे कंप्लीट करेंगे भाई। एक पर्टिकुलर अमाउंट, डेट पर्टिकुलर अमाउंट। सो ही गॉट रिटायरमेंट ऑन 1st April 2017। कैपिटल अकाउंट में से पैसा आया और लोन अकाउंट में ट्रांसफर हुआ, टू जेड्स कैपिटल मान लिया। फिर हर साल में ये इंटरेस्ट की एंट्री करूंगी, इंटरेस्ट अकाउंट डेबिटेड टू लोन अकाउंट। तो लोन में लिख दीजिए ये 31 मार्च 2018 को होगा भाई, बाय इंटरेस्ट, और ये इंटरेस्ट ड्यू हुआ। अब मैंने पेमेंट करनी है रिटायरिंग पार्टनर्स लोन अकाउंट डेबिटेड टू बैंक, 35,000 की पेमेंट, 25 प्रिंसिपल अमाउंट, 10,000 बैंक, एंड दिस एंट्री वी विल बी पासिंग ऑन 31st March 2018, दैट इज 35,000। अब बैलेंस करिए 110,75. So this I wanted to tell you that at the end of every year you will be having a balancing figure, which we will be calling two balance carried on. Loan अभी भी हमारा 75,000 रहता है। और वो मैंने आपको sequence में बताया था। In the beginning it was 1 lakh, in the second year it was 75,000. And जो first year का end है वही second year का beginning है। 110. 1st April 2018, buy balance brought down 75,000. दूसरे साल का इंटरेस्ट कितना था स्टूडेंट? 7,500, क्योंकि अब इंटरेस्ट 75,000 पे लगना है। सो 31 मार्च 2019 को बाय इंटरेस्ट बुक में से चेक करते जाओ 7,500 इंटरेस्ट और 25,000 प्रिंसिपल अमाउंट, दूसरे साल के इंस्टॉलमेंट आएगी 32,500, यू विल पे इट 31 मार्च 2019 को टू बैंक 32,500। इस साइड का टोटल 82,500 में से 32,500 माइनस करेंगे, सो बैलेंसिंग फिगर विल बी 50,000। सो लाइक दैट वे यू विल बी प्रोसीडिंग इन एवरी ईयर। व्हाट इज द क्लोजिंग बैलेंस ऑफ सेकंड ईयर? दैट इज गोइंग टू बी द ओपनिंग बैलेंस इन योर थर्ड ईयर। सो ही रोट इन योर बुक बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन 50,000, देन ही कैलकुलेटेड इंटरेस्ट ऑन 50,000, दैट इज 5,000। ठीक है, तो तीसरे इंस्टॉलमेंट की पेमेंट कर देना 30,000 एंड यू विल फाइंड एट द एंड ऑफ द फोर्थ ईयर इट इज जीरो। दोनों साइड्स ऑटोमेटिकली फोर्थ ईयर में क्या हो जाएंगी? मैच, और दोनों साइड का टोटल 27,500 ही आएगा। आई हैव 27th and 28th, 29th, 30th, दीज फोर वी विल डिस्कस इन आर लास्ट पीरियड, 6th पीरियड। सो लोन टॉपिक वी विल फिनिश, ठीक है। एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल डायरेक्टली सिलेबस में नहीं है, ठीक, इसलिए एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल हम नहीं करेंगे। व्हेन आई सी द सैंपल पेपर क्वेश्चन आल्सो ऑफ रिटायरमेंट ही इज नॉट आस्किंग एनीथिंग फ्रॉम एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल, सो दैट हैज बीन डिलीटेड फ्रॉम योर सिलेबस। एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल वी विल लीव। ये मेरे को लोन का थोड़ा सा आपको समझाना है, देन वी विल स्टार्ट विद डेथ ऑफ अ पार्टनर।